राजस्थान के सिरोही जिले में बारिश का दौर लगातार जारी। बीते 24 घंटों में अच्छी बारिश हुई दर्ज। आपको बता दें, सबसे अधिक 64 mm बारिश सिरोही जिला के मुख्यालय पर दर्ज की गई है। वहीं आपको बता दें, दूसरी तरफ अच्छी बारिश से वासा बांध पर भी चली चादर। अब तक जिले में कुल 7 बांध हुए ओवरफ्लो। माउंट आबू के नक्की झील और लोअर कोदरा डैम पर चल रही चादर, तो पिंडवाड़ा तहसील के वासा बांध और वलोरिया और गंगाजलिया बांध पर चल रही है चादर। वहीं जिले का सबसे बड़े वेस्ट बनास बांध में अब तक 14.40 फीट आया पानी। वहीं वासा व वालोरिया बांध ओवरफ्लो होने से रोहिड़ा की सुकली नदी में तेज बहाव के कारण आवागमन पुलिस ने बंद कर दिया है, जिसके चलते आदिवासी गांव कोटरा, भूला, सनवाड़ा जाने के रास्ते हो गए हैं बंद। जागरूक टाइम्स के लिए विनोद दवे की रिपोर्ट।